हाय गाइस, वेलकम टू आवर यूट्यूब चैनल नोमोपैथी एंड यस समृद्धि शर्मा इज हियर टू गाइड यू। और आज मैं आपसे एक बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक डिस्कस करने वाली हूँ जो है कोराइजा की मेडिसिन। जैसा कि आप जानते हैं कि हमारे चैनल पे एलन सीरीज चल रही है, बोरिक सीरीज चल रही है, जिसमें हम एलेंस की मेडिसिन जो है वो डिस्कस करते हैं ऐसे कि ऐसे, और बोरिक की मेडिसिन डिस्कस करते हैं बिल्कुल डिट्टो एक एक लाइन पढ़कर। तो मैं यहाँ चाहती हूँ कि नॉर्मली आजकल हर इंसान, मतलब हर दूसरा इंसान जो है वो जुकाम से सफर कर रहा है, उसके नाक बह रही है, उसके साथ और सिम्टम्स आ रहे हैं। तो मैं चाहती हूँ कि आपको जो कोराइजा की मेडिसिन हैं वो बिल्कुल ऐसे टिप पर हों ताकि आप उनको प्रिस्क्राइब कर सकें। तो ये तभी पॉसिबल है जब हमें A to Z मेडिसिन पता हों। तो आज मैं आपसे जो कोराइजा की मेडिसिन है वो एक मेडिसिन आपसे डिस्कस करूंगी, और जो कोराइजा सीरीज है वो मैं शुरू करना चाहती हूँ जिसमें जो कोराइजा की मेडिसिन है वो सारी की सारी कवर हो जाएं। तो चलिए आज का टॉपिक मैं आपको बताती हूँ कि आज जो कोराइजा की मेडिसिन है वो हम कौन सी डिस्कस करने वाले हैं। तो सबसे इम्पोर्टेंट मेडिसिन है अरुंडो, जो रेयर भी है बट उसके क्लिनिकल रिजल्ट्स बहुत अच्छे हैं अरुंडो के। और 2-3 दवाइयां और मैं अपनी आने वाली वीडियोस में आपसे डिस्कस करने वाली हूँ जिनके जो क्लिनिकल रिजल्ट्स आप देखोगे ना वो बहुत अच्छे हैं। कॉमनली हमें पता है हमारे पास एलियम सीपा है और आर्सेनिक है, बट आप अरुंडो को यूज करके जरूर देखिए अगर मरीज ये सिम्टम बता रहा है तो चलिए वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ ही साथ ये जो बेल आइकन है इसे प्रेस कर दीजिए ताकि हमारे आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशंस आप सबको मिल सकें। चलिए हम वीडियो स्टार्ट करते हैं और अरुंडो के बारे में जानते हैं कि अरुंडो के क्या सिम्टम्स हैं जो आपको पता होने चाहिए। अरुंडो में क्या है, अरुंडो का सबसे इम्पोर्टेंट चीज जो है वो है उसका हे फीवर, एलर्जिक राइनाइटिस, और ये इसके लिए हमें ये दवाई याद आनी ही चाहिए। तो इसकी सबसे इम्पोर्टेंट चीज आप देखोगे कि इसमें इचिंग बहुत ज्यादा होती है, मार्क्ड इचिंग होती है। अब मैं बता देती हूँ आपको इचिंग कहाँ कहाँ आपको देखने को मिलेगी और मरीज को महसूस होगी। एक तो वो ये बोलेगा कि उसके जो ये सॉफ्ट पैलेट है उसमें इचिंग हो रही है, यानी कि हाँ अंदर पैलेट में इचिंग होगी। हम देखें कि वो बोलेगा आंख में इचिंग हो रही है, कंजक्टाइवल इचिंग है, कान में इचिंग हो रही है, नोज में इचिंग हो रही है, नाक के अंदर मरीज को इचिंग महसूस होगी। तो ये जो इचिंग है ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है अगर अरुंडो का पेशेंट है तो। बट आप ये देख लें कि और भी दवाइयां हैं जिनमें ये इचिंग प्रेजेंट है, तो वो मैं अपनी आने वाली वीडियोस में आपसे डिस्कस करने वाली हूँ। तो एक तो ये इचिंग है, इम्पॉर्टेंट है। छींके आएगी ही क्योंकि जुकाम है, ठीक है। उसके साथ वो बताएगा कि उसके इचिंग हो रही है। तो इफ द इचिंग इज अ वर्ड दैट इज मार्क्ड एंड सेड बाय द पेशेंट, सो द अरुंडो इज अ मेडिसिन, ठीक है। अब आप ये देखोगे कि जो जुकाम का मरीज होता है उसमें डैंड्रफ बहुत ज्यादा देखने को मिलती है। ये उनके एक कॉमन सिम्टम ही है कि जुकाम के साथ उनको डैंड्रफ है। तो हमें क्या करना है, क्यों पता करना है हमको, जब भी जुकाम का मरीज आता है उससे पूछना होता है कि आपके सर में डैंड्रफ है या नहीं, क्योंकि ये जो है ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है पता करने के लिए कि दवाई है कौन सी उसकी। क्योंकि आप देखो जुकाम की बहुत सारी दवाइयां हैं, लेकिन उसमें से मरीज में से आपको दवाई निकालनी कैसे है वो ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। क्योंकि मैं आपको बताऊंगी कि किस मेडिसिन में जुकाम के साथ डैंड्रफ भी है। तो अरुंडो जो है उसमें जुकाम के साथ जो है मरीज में सर में डैंड्रफ है, और मतलब उसमें सर में वो बोलेगा बहुत खुजली मचती है, इचिंग बहुत ज्यादा होती है सर में, और जो रूट्स हैं वो बहुत दर्द करते हैं। जो रूट्स ऑफ हेयर्स हैं वो पेनफुल हो गए हैं उस मरीज के, और पस भर, कई ऐसे बोलते हैं कि पस हो गया है सर में, पस्चूल्स बन गए हैं, ठीक है। अब साथ में कई मरीज ये बोलेंगे कि उनके सर में दर्द होता है। तो जो सर दर्द है वो कहाँ से होगा, ऑक्सिपिट से स्टार्ट होगा, और उनके जो राइट सिलेरी रीजन है उसमें वो सर दर्द आता है, ठीक है। तो ऑक्सिपिट से शुरू होके जो राइट साइड है वहां पे ये सर दर्द उनके आएगा, राइट सिलेरी रीजन में सर दर्द आएगा, और ये जो साइड ऑफ हेड है यहाँ पे उनके बहुत ज्यादा दर्द होगा। तो आप ये देखिए कि अगर जुकाम के साथ मरीज ने ये बोला कि उसके डैंड्रफ भी है, उसके जो है सर दर्द भी है, तो आप ये दवाई दें। और मतलब स्किन सिम्टम्स जो है अरुंडो वो भी कवर करती है, क्योंकि आप देखोगे कि कान के पीछे उनके एक्जिमा भी देखने को मिलेगा, एक्जिमा ऑन दी
बिहाइंड द ईयर्स आपको देखने को मिलेगा। और इचिंग बहुत ज्यादा, जब आप उनके फिंगर नेल्स देखोगे तो, क्योंकि आपको साइन भी देखने हैं, साइन तो मरीज बताएगा नहीं, सिम्टम ही बताएगा। तो साइन आप ये देखोगे कि जब उनका आप फिंगर्स देखोगे और जब आप उनके हील्स देखोगे तो वो क्या होंगे, फटे हुए होंगे। ठीक है, आप उनकी एड़ी देख लो, फटी हुई होगी, और आप उनके नाखून देख लो, वो भी फटे हुए होंगे। तो ये जो थी बहुत इंपॉर्टेंट चीज थी अरुंडो के मरीज की, जो आपको जुकाम के साथ देखनी ही है। तो आज मैंने आपसे जो अरुंडो थी उसको डिस्कस किया, उसके क्या इंपॉर्टेंट सिम्टम्स हैं जो आपको पता रहने चाहिए वो डिस्कस किए, और ये बताया कि ये बहुत अच्छी दवाई है जुकाम के लिए। तो अगर आपके पास कोई मरीज जुकाम का आता है तो आप ये उसको प्रिस्क्राइब करें, अगर इचिंग बहुत मार्क्ड है तो ये जो है बहुत अच्छी दवाई है, ये सारे सिम्टम्स उसके कवर कर लेगी और जो उसके जुकाम है उसको क्योर कर लेगी। तो ये कुछ सिम्टम्स थे, ये मैंने आपसे डिस्कस किए। नेक्स्ट वीडियो में, आने वाली वीडियोस में मैं आपसे जो है कोराइजा की और मेडिसिन डिस्कस करूंगी। तो उम्मीद है आपको ये वीडियो बहुत पसंद आई होगी। अगर पसंद आई तो इसे लाइक कर दीजिए और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करके जो बेल आइकन है उसे प्रेस कर दीजिए, ताकि हमारे आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशंस आपको मिल सकें। थैंक्स फॉर वॉचिंग नो होम्योपैथी।